एक समय की बात है। एक राज्य में एक राजा रहता था। वो बहुत दयालु, न्यायप्रिय और अपनी प्रजा का सच्चा हितैषी था। लोग उसे पिता समान मानते थे, क्योंकि वो हर दुख तकलीफ खुद समझकर हल करता था। लेकिन राजा का एक सौतेला भाई था, दुष्ट, ईर्ष्यालु और सत्तालोभी। उसके मन में हमेशा यही लालच रहता कि काश राजा मर जाए तो मैं इस गद्दी का मालिक बन जाऊं। एक दिन उसने कपट से एक भयानक योजना बनाई। उसने राजा को शिकार के बहाने जंगल ले गया और मौके का फायदा उठाकर उसे मार डाला। लौटकर उसने महल में ये झूठ फैलाया कि राजा शिकार करते समय अचानक गहरी खाई में गिरकर मर गए। खबर सुनकर पूरा महल रो पड़ा, लेकिन सबसे ज्यादा टूट गई रानी और उनका छोटा बेटा, जो बार बार रोते हुए पूछता, माँ, पिताजी क्यों चले गए? रानी सदमे में अकेली कुएं के पास बैठी रो रही थी। अचानक राजा का दुष्ट भाई, जो अब राजा बनना चाहता था, वहां आया। उसकी आंखों में लालच था। उसे लगा कि अगर रानी और राजकुमार भी नहीं रहेंगे तो गद्दी पर उसका हक पक्का हो जाएगा। उसने मौका देखकर रानी को जोर से धक्का दिया और रानी गहरे कुएं में गिर गई। कुएं के अंदर अंधेरा, पानी और चारों तरफ जहरीले सांप, बिच्छुए और बड़ी बड़ी मकड़ियां थीं। रानी डर के मारे चीख पड़ी, भोलेनाथ, मेरी और मेरे बेटे की रक्षा कीजिए। उनकी पुकार सुनकर अचानक कुएं के अंदर दिव्य प्रकाश फैल गया। भगवान शिव स्वयं प्रकट हुए और उनके साथ उनका दिव्य वाहन नंदी। जैसे ही प्रभु प्रकट हुए, सारे जहरीले जीव भस्म हो गए। नंदी ने रानी को अपनी पीठ पर बैठाया और कुएं से बाहर ले आए। रानी घायल थी, पर भगवान शिव ने उस पर हाथ रखते ही उसके सारे घाव भर दिए। उन्होंने आशीर्वाद देते हुए कहा, अधर्म और अन्याय का अंत निश्चित है, सत्य की जीत होकर रहेगी। नंदी रानी के साथ महल पहुंचे और पूरी प्रजा आश्चर्य से खुश हो उठी, क्योंकि रानी जीवित वापस आ गई थी। दुष्ट सौतेले भाई का सच सबके सामने आ चुका था। नंदी ने उसे पकड़कर उसके दुष्ट कर्मों की सजा दी और राज्य हमेशा के लिए रानी और राजकुमार की सुरक्षा में आ गया। पूरा राज्य फिर से खुशहाल हो उठा। इस कहानी से सीख, अन्याय कितना भी बड़ा क्यों न हो, सत्य और भगवान की कृपा के सामने टिक नहीं सकता। जो बुरा करता है, अंत में उसका बुरा ही होता है। समझदार रानी और सच्चाई की जीत के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही और दिव्य कहानियों के लिए जुड़े रहें।